कि आम पेटे बेले बेले शब्द हुए गुड़गुड़ गुड़गुड़ ये गोटे शब्द आसे के बाहर घर भितर जेडी थे भी गोटे साउंड आसे जोटा कि सम्मान हानि कर दिए बेले बेले धर जो बाहर मीटिंग अच्छी तो बेले बेले साउंड हो तो टे प्रोब्लेम हो जाए तो सेटार किसी तो टाइम टेबल से ऑटोमेटिक हुए आ से जिनसा केबे आपण मैंने कंट्रोल भी करि पारिबेनी से जेमती हवा कथा से हबो ही हबो सेटा को अटके हबोनी तो जिनसटा सेटा हुए केने देखो गोटे जिनस सिंपल नॉर्मल सेटा एक्चुअली हुए कौन ना गैस किसी फास्ट तो गैस बेसिक जिनस बेसिक गैस हेले कौन हुए जो आप कार्बनिक ड्रिंक जमती है ये जो ठंडा फंडा सब पिउचंती स्प्राइट कोका कोला जहाँ भी हो किंबा एमती किसी धरा जो फाइबर वाला फुड खाऊंती तो सेगुड़ा थ्रो रे भी पेट भीतर कौन हम ना गैस प्रोडक्शन तो से खाद्य जो पार इंटेस्टाइन रे सेटा साउंड करे हाँ आउ गोटे जिन ए साउंड स्टोमाक रे टोटाली हुए मन रखिए यहाँ हुए इंटेस्टाइन रे हुए तापर गोटे जिन यहाँ गला कार्बनिक फुड गला आउटा फाइबर वाला कार्बनिक फुड जो ड्रिंक्स गुटा मेनली कहते गले आउ फुड भितर फाइबर फाइब्रिक फुड जोड़ा से गुड़ा तो तापर आसे कौन ना ये जो साउंडटा खाली जे से खाद्य खाइले हुए कि गैस ले सेमती किसी नहीं पेट जदि एम्प्टी थी माने स्टोमाक जदि फाँका अच्छे तो कौन करे नॉर्मली आम स्टोमाक रे फुडटा पास करे तो सेते भी साउंड हुए से मोमेंट भी साउंड हुए बट बेले बेले कौन हुए पेट भितर कौन हुए ना जो खाद्य नथिबो माने जो खाली पेट रे देखि से बेसी जोर साउंड हुए ता रीजन है जो नॉर्मली जो खाद्यटा पास करे सी हल्का से बहुत साउंड करे जना पड़े किंतु बेले बेले हुए खास कर जब केतल शुई थे आप नॉर्मल धर जो एमती शुई एमती मैंने मुंड ऊपर को होइतो माने फ्रंट को तो सेते कौन हम ना बेले बेले से साउंडटा फील हुए किंतु सेटा खाई सारी किंतु बेले बेले खाली पेट भुजुर साउंड हुए तो सेटा कौन पे हुए ना धरा जो आप खाऊंती से खाद्यटा जो आम इंटेस्टाइन देखिए जाऊँ तौक बाहरी जाऊँ सेटा हूँ डाइजेशन प्रक्रिया हो से इंटेस्टाइन रे किंतु जो पेट फांका रोज से कौन हो देख आमर से गोटे कम हो कौन सब से डाइजेशन अनवरत चली रखी धरा जो आम खाई रखे से धीरे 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 जाऊँ कि पेटा पूरा पूरी फांका रोचे तो तार कम तो से चालू रखियो ना तो से कौन कर ना देह भितर जो गैस गुड़ा था पेट भितर मेनली स्टमक भितर से गुड़ा से पासेस होता है तो से गुड़ा जो पासेस हुए खाली एयरटा आउ से पेरिस्टालसिस मूवमेंट द्वारा से साउंड बेसी जोर आसे जो आप खाली पेट थी এটা ମାର୍କ କରିବେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଖାଲି ପେଟରେ ଦାନ୍ତ ଘଷିକି ଆଡ଼େ ଯାଇଥିବେ କିନ୍ତୁ ରହିବ ଟିକେ ପେଟ ଗର୍ଗଲିଂ ସାଉଣ୍ଡ ହବ ବେଳେବେଳେ ଏଇ ସାଉଣ୍ଡ ଟିକେ ବେଶୀ ଜୋର ଆସେ ଖାଲି ପେଟରେ ଆଉ ନର୍ମାଲି ଖାଇସାରିକି ସେଟା ବି ହୁଏ କିନ୍ତୁ ସେଟା ଟିକେ ନର୍ମାଲ ହୁଏ ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ହେଲା ଏଇ ସାଉଣ୍ଡ ଗୁଡ଼ା ମେନଲି ନର୍ମାଲ ଏଗୁଡ଼ା କିଛି ଏବନର୍ମାଲ ନାହିଁ ହଁ ଯଦି ଏଇ ସାଉଣ୍ଡ ଟାଇମରେ ବେଳେବେଳେ ଧରାଯାଉ ପେଟ ବଥା ହବ କିମ୍ବା କୌଣସି ଏବନର୍ମାଲିଟି ଫିଲ୍ ହେଲା ତାହେଲେ ଡକ୍ଟରଙ୍କୁ ପଚାରି ପାରିବେ କିନ୍ତୁ যদি খালি নর্মাল সাউন্ড আসে তো সেটা ফুললি নর্মাল নাই কিছু প্রবলেম তো বাস কিছু নেই দেন থ্যাংক ইউ নেক্সট আউট ভিডিওরে দেখা হব ভিডিওটা যদি যাই ভাল লাগছে তো লাইক সাবস্ক্রাইব করে দেবে ধন্যবাদ।